फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मयंक फार्मेसी। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है मुकोलाइट ड्रॉप पर। दोस्तों, इस वीडियो में आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगा, जैसे कि इसका यूजेस क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, किस केस पे डॉक्टर इसको लेने की सलाह देते हैं, सब कुछ इस वीडियो में बताऊँगा। सबसे पहले दोस्तों, आप भी चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक, क्योंकि दोस्तों हमेशा मैं चैनल पर मेडिसिन से संबंधित नई नई जानकारी लेके आता हूँ। साथ ही दोस्तों बेल आइकन कर दीजिए प्रेस, ताकि जब भी मैं चैनल पर नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों देर न करते हुए वीडियो करते शुरू। दोस्तों, मुकोलाइट ड्रॉप डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया गया है, जो 15 ml में दिया गया है। ये एक पीडियाट्रिक ड्रॉप है, जिसकी MRP की बात की जाए तो 33.88 रुपीज़ है। इसमें एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड कंपोजिशन के रूप में दिया गया है। बात करते हैं इसके यूजेस की। दोस्तों, मुकोलाइट ड्रॉप एक मेडिसिन है जो बच्चों में तीव्र गले में खराश और अस्थमा से जुड़ी गीली खांसी या बलगम वाली खांसी का इलाज करने में हेल्प करती है, मदद करती हैं। ये गले को जलन से भी राहत देती हैं। साथ ही दोस्तों कंजेशन को साफ करता है और आपके बच्चे को आसानी से सांस लेने में सक्षम बनाता है। दोस्तों, इसका उपयोग 6 मंथ वाले बच्चे इसका उपयोग 0.5 ml के रूप में दिन में 3 बार, और 7 to 12 मंथ वाले बच्चा इसका उपयोग 1 ml के रूप में, और 13 to 14 मंथ वाले बच्चा इसका उपयोग 2 ml 2 से 3 बार दिन में, या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इसका उपयोग कर सकते हो। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। गुड बाय।